ये चिड़िया गलती से पानी में गिर जाती है और बाहर निकलने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन जब ये वनमानुष चिड़िया को डूबते हुए देखता है तो उससे ऐसी चिड़िया को डूबते हुए देखा नहीं जाता और वो उसे पानी से निकालने की सोचता है। पहले तो वो चिड़िया को पत्ते की मदद से निकालने की कोशिश करता है, लेकिन फेल हो जाता है। आखिर में वो चिड़िया को अपने हाथ से निकालता है और उसके साथ बैठकर उसे सेफ फील कराता है। इस वीडियो से हमें ये सीख मिलती है कि हम सब एक ही धरती के जीव हैं और जरूरत पड़ने पर हम सबको एक दूसरे की मदद करते रहने चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।